गाइज यहाँ पर एक पैरट का बच्चा आकर ये भी वाले घर में छुप जाती है। तभी उसकी माँ उसको ढूंढ रही होती है। लेकिन ये क्या हुआ दोस्तों, ये घर तो सभी आपस में घूमने लगे हैं। अब उसकी माँ कैसे ढूंढ पाएंगी? क्या आप पैरट की माँ का मदद करोगे? तो ध्यान से देखते रहिए। अगर एक भी सेकंड के लिए आपका ध्यान हटा तो आप यह चैलेंज हार जाएंगे। और जिसने सही आंसर दिया, समझ लेना उसका फोकस 100% अच्छा है। अब ये सभी घर रुक चुके हैं। जिसको सही आंसर पता है वह वोट करके सही आंसर कमेंट में लिख दे। कंग्रेचुलेशन गाइज, आपने पैरट के बच्चे को ढूंढ लिया। वह है ए वाले घर में। अब उसकी माँ उसको अपने साथ ले